हेलो एवरीवन, आज हम लोग न्यूलैंड जा रहा है। न्यूलैंड ऑलमोस्ट पार करके अभी जो लास्ट डेस्टिनेशन है वहाँ तक पहुँचने वाला है। तो ऐसे दोस्त हम लोग सब जा रहे हैं पिकनिक के लिए। ऐसे करके ऑलमोस्ट हम लोग पहुँचने वाला है। और प्लस क्या, यहाँ का जो आप नज़ारा देख रहे हैं चारों तरफ का, आगे भी दिखा देता हूँ आपको। कुछ इस तरह है। हेलो गाइस, फिर से हम लोग नज़दीकी में है, पहुंचने वाला ही है। और यहाँ पे जो है ठंड बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपको नज़र आ रहा होगा जैकेट जो मैं लगाया हुआ। मैं घर से आते समय शर्ट नहीं था, मगर का जो ठंडक है इस वजह से नहीं हो पाता है, थोड़ा अंदर हो गया था, इसी वजह से नज़दीक में पहुँचने के बाद जो भी है आपको क्या होने वाला है, क्या होने वाला है, जगह कैसा है, चलिए वीडियो में बने रहिए। बात करते हैं। ये वाला देखिए भाई, व्यू क्या औसम है सही में। देखो भाई व्यू, क्या शानदार नज़ारा है। तो सभी जनों को बने रहिए, अभी पहुंचने वाला ही है। अभी जगह में पहुंचने के बाद आपको दिखाते हैं कि कैसा है। कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा कुछ रिवर साइड एरिया में जाने के लिए। वही वीडियो में बने रहिए, मिलते हैं। सब ये भी हम लोग का मेंबर है ग्रुप का, हम लोग से आगे आगे है। चलो गाइस, फाइनली पहुंच गया जो जगह था हम लोग का, जो जगह में पहुंचना था। और रिवर थोड़ा मतलब पानी उनी रह के थोड़ा मतलब हल्का सा हम लोग बैठ के जो कुकिंग वगैरह कर सके। तो ये जगह कुछ इस तरह है, देखिए क्या खूबसूरत है। ये देखिए पानी उनी थोड़ा है, कम बन जाएगा। सही है भाई, सुकून है। हेलो फ्रेंड्स, फाइनली हम टोपी निकाल दिया। मेरा जो टकला सहार है आप लोग देख लो। हाँ, फाइनली देख लिया आप। इसी वजह से हम जो कल हेयर कट किया था आपको दिखा दिया। जो भी हम लोग पका रहा था, पोर्क था, कुछ स्पेशल नहीं था, पोर्क था। पोर्क पका के कंप्लीट हो चुका है। हम लोग आ गया है यहाँ पे, आपको जगह दिखा दिया जैसे भी है, क्या भी है। देखिए जगह ऐसा है वैसा है। आप लोग को दिखा दिया जैसे भी है, जो भी है जगह होगा आपको ऑलरेडी दिखा चुका है। यही है जगह। हम लोग न्यूलैंड में आया हुआ है, नागालैंड का ही एक डिस्ट्रिक्ट है। हम लोग दिमापुर पार करके आ चुका है। अभी कंप्लीट हो गया नहा के। मिलता है अभी आप लोग को खाना खाने का टाइम में डायरेक्टली ना। नहा हुआ के अभी सिचुएशन कुछ ऐसा है, देख सकता है आप ना। नहा के कंप्लीट हो चुका है मेरा ना। खाना खाने का टाइम में डायरेक्ट मिलेगा आप लोग को। हाँ चलो बाय बाय, मिलते रहो वीडियो में ना। हम लोग का खाना है, हम लोग का स्पेशल खाना, स्पेशली खाना जो भी है। कहाँ पर भी नहीं मिलेगा। ये बात तो आप भी कैमरा में बोल दो, कहीं भी नहीं मिलेगा। कहीं भी नहीं मिलेगा। ये कुछ बोलना चाहता है सर, इतना बोल दो। ये बात तो सही है, कहीं भी नहीं मिलेगा। ऐसा खाना कहीं भी नहीं मिलेगा, कहीं भी नहीं मिलेगा। मगर हम लोग खा रहा है रेस्टोरेंट में 5 स्टार में छोड़ो 7 स्टार में नहीं मिलेगा। चल लो। हेलो गाइस, थैंक यू सो मच। आज का वीडियो इतना ही है, यहाँ से वीडियो समाप्त करता है। बने रहिए अगला वीडियो आने तक। थैंक यू सो मच। वीडियो में सपोर्ट करिए, लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए। एंड थैंक यू सो मच, वीडियो में सपोर्ट करते रहिए। आज का वीडियो सिर्फ इतना ही।